9 sports lesson, My Mother Saw a Dancing Bear. This is a poem written by Charles Gosley. My mother saw a dancing bear, meri maa ne reach ka dance dekha. By schoolyard, a day in June, June ke mahine mein school ke ground mein, the keeper stood with chain and bar, रीछ वाले के हाथ में रीछ की जंजीर और लाठी थी एंड विसल पाइप एंड प्लेड अ टून और पीपनी पर एक धुन बजाई एंड ब्राउन ब्रुएन लिफ्टेड अप इट्स हेड और रीछ ने अपना गर्द आलूद पांव उठाया. ब्रुएन एक रवायती लफ्ज़ है जो रीछ के लिए इस्तेमाल किया जाता है. And all the children laughed to see, और तमाम बच्चे देख कर हंसे. At keeper in the summer heat, इस गर्मी की धूप में डांस किया. They watched as for the queen it died, उन्होंने आखिर तक तमाशा देखा. They watched it halt. उन्होंने रीच को मार्च करते और रुकते देखा. They heard the keeper as he cried. उन्होंने रीच वाले को जोर से बोलते सुना. Now रोली पोली समरसाल्ट. अब जमीन पर लोट लगाओ और उल्टी बाजी लगाओ. And then my mother said, there came. मेरी माँ कहती है फिर वो लम्हा आया. द कीपर विद अ बैगिंग कप. रीच वाला भीख मांगने वाले प्याले के साथ. द बेयर विद बर्निंग कोट ऑफ फर. रीच शदीद गर्मी में लंबे बालों के साथ. शेमिंग द लाफ्टर टू स्टॉप. शर्मिंदगी से बच्चों की हंसी रुक गई. द पेड अ पेनी फॉर द डांस. उन्होंने डांस देखने के बदले एक सिक्का दिया. बट वट दे सा वॉज नॉट अ शो. लेकिन जो उन्होंने देखा वो तमाशा नहीं था. ओनली द इन ब्रुएंस एकिंग आइज. सिर्फ रीछ की दर्द भरी आँखों में. फार डिस्टेंट फॉरेस्ट एंड स्नो. दूर कहीं जंगल और बर्फ. दैट्स ऑल.